Guruji, if there are no questions, just that if you can speak on Shraddha. Shraddha. There is a corollary in which there is a sequence in which Shraddha comes as a stage of realization. And that is meaningful, valuable and important, because it is in Shraddha that knowledge comes. If Shraddha is not there, knowledge has no vessel to stay. Like we say, no information is in our head. Some anything to, if you want to keep, you need some accordingly vessel. No, you place water, you need material, like vessel. Like if you kids want to keep some very subtle things, electrons, protons, or want to do that kind of thing is required. You can't do experiment anywhere. If you want to dissect a molecule, you need that kind of environment, that kind of vessel where you can find. So subtlety, so Shraddha is very high stage where knowledge keep coming. Once we have become in that shape of Shraddha, knowledge will come. This it should be important thing, is that is Shraddha is towards someone. This should not be followed. That is the most important thing. It is not like that I have Shraddha. It is not a virtue. It is not operating in some absolution. You are someone. So you are someone. So you have Shraddha towards someone. That is how. Otherwise, where from knowledge comes? And for who will, who for who it will come? That is the key. Knowledge is coming to someone. So it has to come from someone. So that is the vessel that way is created. So what happens when it is this? How is this? That's the beginning goes like this. Buddhya Vishuddhya. To purify your wisdom, intelligence, to shine forth as wisdom, as we call Buddhya Vishuddhya. So first you purify that intelligence. Further, from intellect to intelligence, and then further wisdom. Then the second step will come. That is called yoga. Buddhya Vishuddhya. And then yoga yukto. It should be in union. Yukto, what yukto? Dhrit Atmanam. Very strongly. Dhrit means with very strong conviction. That is key. Because so many come to Satsang, so many goes to Guru, but they can hardly stay put there. Coming is one thing, but dhrad hoke rukna, that is another. So they run away into the kind of the whirlpool of the world is. They cannot stay. So second step is dhrit atmanam. Very strongly stay put in your atmanam. That you are a soul. Be very firm to this. Buddhi shuddh ho gayi, buddhya vishuddhya. And then you said, okay, yog bhi ho gaya. Kiske saath? Dhritya atmanam. Atma, if it's not there, to all these things will fizzle out. To intelligence, to your buddhi, to keep remaining shining, where from it is getting that? So we have told that this is the order. Because this is now beyond, you have crossed the mind that way, in that sense. Because these are higher stages. Intelligence is, when a mind, I say it is in that priority. Intelligence higher than your mind. It is lower, that's still higher. Man mein kuch aata hai, you can't do a decision. But intelligence says, this is it. So it has a higher place. Buddhya Vishuddhya, when it has become purified, that intelligence has become purified.
Why it is not saying only buddhya? Why vishuddhya? That you purify it. Yuto, then yuto dhrit atmana. Be strongly with the atman. Niyam cha. Now it is coming from the back. That it should be through the niyam. Why the word niyam, not yam alone? Because in niyam, yam already is included. Niyam. So it is very complicatedly telling, very in a small capsule, whole creation is trying to fill. Niyam cha. Tab kya hoga? The second stage, because sabdadi vishyan tyaktva. What all you should remove? And rag dvesh vidvischa. Whatever we are hearing, we are in satsang also, it is coming through words. But here we are saying sabdiyan, shabd adi vishyan tyaktva. A shabd, ek vishay hai, isko chhod dijiye aap. Phir kya sunoge? So this is saying that this listening is not limited. If your vessel is creating, that is where it is called Shruti. To hear the Shruti, why we call Veda, the knowledge of Shruti, iske liye shabd ki avashyakta nahi hai. Ye to jab tak vahan pahuncha nahi, tab tak shabd ki avashyakta. To shabdadi vishyan tyaktva. Shabd ko vishay kaha gaya. See, what is the beauty in this language? In Sanskrit, which we call vishay, means vastu, a thing, that is only one, that is God only. Koi dusri vastu hi nahi. When we are referring to padarth or vastu, thing, that is only God, nothing else. Baki sab vishay hai. All is subject. But it is only one. What is in English and other languages, they are not telling attributes. Here in everything in Sanskrit is other than attribute. Thing is only God, other are its attributes. Isme cheeze hi cheeze hain. Ye hai, wo hai, this is, that is, attributes nahi. Attributes is secondary, but here they are in that sense primary. There is no thing in English, in Sanskrit. Thing is only one. So universal, sabko malum hai. If we are referring to the padarth or thing, it is him only, that only. Yes. So they say shabdadi vishyan tyaktva. So what then? Rag dvesh vyudascha. Rag or dvesh chhut jana chahiye. Rag dvesh kahan hote hain? Indriyon mein hote hain, senses mein hote hain. Ye cheez achhi lag rahi hai, this thing I like, that thing I do not like, who decides this? As much your exposure is, accordingly you decide this. That this thing I like, this sweet I do not like, or this I like, such thing. Higher you go, it becomes different. But still it is rag and dvesh, that I like going in satsang, I do not like in going. I like to go to movie better, I like, instead of being there. So kon decide? Rag dvesh kisme, because whatever is coming there, it is coming through words only. Pictures and words, sab to vishay nahi hai. To kehte hai, ye cheeze hat jana chahiye. Now all these are subjects of senses. So that means he is trying to say something higher than which is perceivable by ordinary level of senses. Vidhya vishuddhya yuto, then dhritātmanam niyamcha rāgdvesh sabdādi vishyān tyaktvā rāgdvesh vidusya rāgdvesh. That means it is telling of the higher stage where these things are not there. You have gone beyond your mind. So that up tak bharosa hi kaise hota. Things are, people are running here and there. So there, now when all these things are not there, then who are you? Firm about. So say, what kind of that person becomes? That becomes that it will be staying. Vivikt sevi labhvashi. That person is vivikt sevi labhvashi. Means will be having a seclusion. Seclusion, inner seclusion. Will be there.
And Laghvasi will be taking as much as needed from the world, eating less that way. So these are the stages that how we progress from one to another and reach towards becoming that way. And then what else happens is man, vachan and karma. Yat man, yat vak kaya mansa. Vak kaya mansa means with word and with kaya means body and with mind. This kind of that becomes. So that is the thing we are telling here. It vivikta sevi laghvasi yat vak kaya mansa. This is it. Will be taking this as much as need. And then unity of word, deed and mind. This will become. Now, when you have progressed from this, then what else will come? Then your vivek will, dhyana yoga paro nityam. You will be engaged in dhyana yoga paro, for the ultimate, paro nityam, vairagya. Vairagyam samupasrita. Vairagya ke samik pahunchenge. Jaise hi atma anatma you differentiate, so your gati will always be towards atma. Then vairagya will come automatically that these things are not. This is the reality and this is not. So we are moving towards the vastu, which we call God. So this is another next step that Vivit Sevi Laghvasi, Kam Khane Wala, seclusion, and he has reached to that stage where mind, word and deed, they have become one. So, yat Vak Kai Mansa, Vak Kai Mansa. Phir ye Dhyan Yog Paro Nityam, all the time engaged into that Dhyan Yog Paro Dhyan Yog. For the ultimate. Nityam Vairagyam Samupasita, I am always near the Vairag. Samupasita means uske paas mein askitam. Vairag, wherever it is leading, detachment, getting, it is leading to what? Divinity only. So this is the next stage. Then what happens? When such have become then. Now, after that, the things which are being talked about, those one has to understand very clear. Ahankaram balam darpam. Ahankaram balam darpam kam krodh. These things. Kam krodh. Ahankar balam darpam kam krodh. You have to remove these things. It should not be. These things. Now, where from these things come at this higher stage? Only on higher stage such things come. Because now you are in a position to do something. Then you know also, if I do something, it happens. For sure. So there if ego comes, that it is me who am doing. And there ahankar balo, and the force, that this is my power which is making it. That means the thinking that I am capable of it. So ahankar balam darpam. These things shall not be there. Kam krodh. Then it should not be any desire there. Desire. Kam krodh. And no anger. Because you have become powerful enough to do anything. So it responsibility increases. So long as somebody is not capable of doing anything, whatever he is angry or calm or krodh or whatever, it will not have any much impact. If child is doing something, is angry or something, how does it react? But with the over. But if elder do this, because they have more power. So he say, if you have reached to that stage, the each is a name on each other. Because these two they have in the beginning. Why? This comes in the 18th chapter, last May, these things which I have. It's not in the beginning. In the beginning, pehle to sara discipline it has been told that this is how raag dvesh kaam krodh you can remove. But here it is telling ki after attaining there also if you start
engaged into that, then you can play havoc with this creation. Because there these things are not required. So, Shraddha there, then he says, okay, these things you have to remove. Kaam krodh, ahankar balam darpan, kaam krodh. Vipashraya insights, you just remove that, inka nirakaran karte. Then you move to the next stage. That is being closer to the God to such an extent that all the time you are engaged into that. So in that stage, nothing else comes into the mind. Only that alone comes. So kaisa ho jayega? Aadmi nirmam ho. Mera paraya ka uska bhed khatam ho jayega. What we do generally, without being that nirvam, something or the other that remains relatively. And when Shraddha is there, then we should reach to such extent that kuch bhi hai nahi. That alone is there because it is the highest they are trying to reach. So, this thing is nirmamo shanto. Nirmam hoga, shanto hoga. Brahma bhumyaya kalpate. To such a person, we say that it has become Brahma. So, then the Shraddha stage is there. So what happens when such person will become, how will you identify that person has become like this? Maybe if it is something, then it should tell you also how you verify. Batato bhi, yeah, this is technique, this is how it is, this is, this will be. But how will I know that this happened? Then he says, Brahma Bhuta Prasanna. Pahle last chapter book mein bola, Brahma Bhuyat Kalpate. This is the kind of person who called that this has attained to the Brahma. तो इसे आप कैसे जानोगे? How will you know? इसे ये ब्रह्म भूता प्रसन्न आत्मा, जो ब्रह्म हो गया है वो प्रसन्न है. ब्रह्म भूता प्रसन्न आत्मा न सोचती न कांक्षती, ना तो वो कुछ सोचता है ना वो कोई इच्छा रखता है. No expectation. समा सर्वेषु भूतेषु, कैसा होगा? Even होगा. हर चीज में उसको समा सर्वेषु भूतेषु मद भक्तिम लभते परा, जो ऐसा हो जाता है वो मेरी भक्ति पाता है. सब नहीं आ पाते, सब तो टिक ही नहीं पाते. जब यहाँ तक पहुँच तभी उसको देन ओनली दे कब जो वो क्या है भक्ति, तब तक पता ही नहीं. ऐसे ऐसे को मेरी भक्ति मिलती है. समा सर्वेश भूतेश, इसके बहुत सारे अर्थ नाम, हर चीज में येशु येशु लगा हुआ है. ईश समा, उसको ऐसे भी पढ़ते हैं हमें. समेषु सर्वेषु भूतेषु लिखा ऐसा है, समाह सर्वेषु भूतेषु मधुभक्ति लगते पराम. संस्कृत ऐसी भाषा है कि ऐसे भी बोल सकते हैं, समेषु समेषु भूतेषु ऐसे भी बोल सकते हैं. समाह सर्वेषु भूतेषु समेषु सर्वेषु भूतेषु मधुभक्ति लगते पराम. तो वो भक्ति कहता है कि वो फिर मारे तो क्या होगा, ये लक्षण होंगे उसके. न सोचे कि न कांचे, कुछ किसी चीज़ की उसको कोई ना तो कोई किसी के बारे में ऐसा है कोई सोचती का अर्थ यहाँ क्या है. सोचती शुरू में शुरू पहले अध्याय में ही पहले बिगनिंग में सोचती क्या करता है. असोच्यान वसोचस्तम प्रज्ञावादान सेवास, आप असोचनी के लिए सोच रहे हो और ऐसे ज्ञानी होने से वचन बोल रहे हो, वही सोच यहाँ उसका निराकरण ऐसा होता है. कुछ उसको कोई चिंता उद्विग्नता ऐसी कोई वस्तु नहीं है, नहीं तो उसके फिर ऐसे अर्थ लोग ले लेते हैं तो वो गलत हो जाता है. काम करेंगे तो पीपल हैव टू थिंक अबाउट व्हाट दे आर लाइक. सो इट इज नॉट दैट, इट इज दैट यू आर नॉट इन दैट सेंस रिमोर्सफुल, चिंता करना दैट सेंस, दुखी होना, वो सब उसके अर्थ हैं. तो फिर कहते हैं कि इस तरह का जो हो गया है ब्रह्म भूता
prasannatma na sochati na kanchati and sama sarveshu bhuteshu mad bhakti lakte param. Usko meri param bhakti prapt hoti hai. Phir kya hoga param bhakti prapt hoti hai. To wo kehte hain ki bhai iske baad uska ye sthiti aayegi ki meri bhakti se वह मुझ में ही प्रवेश करेगा। मद भक्ति तत्वाज्ञाता तत्व रूप से उसको मुझे वो जानेगा तात्विक रूप से तत्वतः मैं कैसा हूं और वो जानने से वो मेरे अंदर प्रवेश कर जाएगा भक्त। ये है ईश्वरीय अवस्था। तो यहां तक आने के लिए श्रद्धा चाहिए। यहां तक जो है तो अब मुझ में प्रवेश करेगा। जब ऐसा बोल दिया तो कोई है ना जिसमें प्रवेश कर, इसलिए श्रद्धा किसी के प्रति होती है और वो श्रद्धा वही फलवती होती है जो किसी के प्रति है। ऐसे हवा में नहीं होती है, नहीं तो उसका कोई अर्थ नहीं होता। ये है अश्रद्धावान लभनते क्या ना। वो कम कई कई तरह से उसी बात को डिफरेंट डिफरेंट वेज इट हैज बीन टोल्ड और उसमें भी उसको एक स्टेप दिया गया है हर चीज को। जैसे जो वैराग्य का जो चार जो वो बताए जाते हैं कि कैसे आदमी वैराग्य की तरह बढ़े, तो उसमें यही साधना चतुष्टय उसको कहते हैं। That also this comes. That first is Atman Atma Vivek hai paida kiya. Dusra Vairagya paida karna hoga. Tisra usme Samadhi aati hai. Usi mein Samadhi ke 6 part mein se ek shraddha hai. Sham Dam Uprati Titiksha Shraddha hai Samadhi. Usme Shraddha hai. तो ये समाधि में ही फिर डबल डबल कैसे आ गया, अगर ये कंफ्यूजन होता है तो इसलिए नहीं कि अवस्थाएं हैं और ये जो है उस दौरान होने वाला संसार के साथ जब उत्थान होता है आत्मा का, व्हेन इट इज गोइंग अप, दिस इज व्हाट टसल कीप गोइंग, दैट इज व्हाई इट इज अंडरस्टूड दैट वे। इसको कैसे हैंडल करें रियल लाइफ में, हाउ टू हैंडल, उसमें शमो दमो ऐसा क्रम रखा कि पहले शमन कीजिए मन का, तब आपका इंद्रिय दमन होगा। अब हम जब ऐसे कहते हैं तो लोगों ने उसको नेगेटिवली लेना जब से शुरू हुआ, वो समस्या है। ये नेगेशन नहीं है किसी चीज का, नकार नहीं है, वो सा है कि जैसना चाहिए वो तो पहले शुरू में ही कह रहे हैं कि एज मच एज नीडेड हो तो उससे बगैर तो चलना ही नहीं, उसके इधर उधर ना हो, डोंट गो हियर एंड देयर, दैट इज दमन। दमन ऐसा नहीं है भाई लड्डू रखे हैं तो इसका मतलब थोड़े आप 4 किलो खा लो, मना ही नहीं है लड्डू खाने की, लेकिन 4 किलो खाने से क्या होगा, बस यही है एज मच एज नीडेड उतना। तो ये इस तरह से चलता है और लास्ट उसमें तो मुमुक्षत्व, मतलब जब आदमी को फिर जीव पूरा मोक्ष की कामना हो जाती है। देखो सब जगह उन्हीं शब्दों को ऐसे कंफ्यूज होता है, डिजायर को कितना बुरा कहते हैं, अरे बड़ा बुरा इच्छा होगी, हम तो कह रहे हैं आखिर में इच्छा ही होती है, बिना इच्छा के कैसे हो सकता है। तो ये गलत गलत पाठ पढ़ा दिए जो यथार्थ में, भाई ऐसे आप कॉन्सेप्ट कुछ भी बनाओ, वाकई में ऐसा होता है क्या, वही ज्ञान कहलाता है जो धारणीय है। धर्म की परिभाषा ही यही है कि यस्य धारे तस्य धर्म, जो आप धारण करते हैं। और इसमें तो इतनी सावधानी इन्होंने बरती है कि ये भी नहीं कहा कि क्या धारण करना चाहिए, क्योंकि युग बदलता है तो धर्म बदलता है। तो भाई जिस समय जैसा समय होगा वैसे धर्म आएगा कि अब ऐसे में धर्म है, अब ये यज्ञ है, अब ये तप है, अब ये दान है, इस समय ये है। मूल रूप में जैसे जब वैसा काल आएगा तो अब फिर वो कर लेंगे, तो काल सापेक्ष चीज है। इसलिए ये हमारे यहाँ लिविंग गुरु परंपरा है, क्योंकि इसको बताएगा कौन, नहीं तो फिर लोग किताबों के चक्कर में पड़ जाते हैं और फिर वो परेशान चले जाते हैं। समझ में नहीं आता उनको व्हाट टू डू,
इधर ये लिखा है उधर लिखा है इधर जाने क्या क्या लिखा है. सो दिस इज वेयर श्रद्धा अगर हमें किसी के प्रति है तो ज्ञान हमें वहां से मिल जाएगा और उससे हमारा जहां हमें पहुंचना है वेयर वी हैव टू अटेन वहां हम पहुंच जाएंगे आसानी से विदाउट एनी ट्रबल. कोई उसमें ईश्वर की ओर जाने में कोई समस्या नहीं है कि वो कोई ऐसा अवलोकन है कि वो अब क्या करें. जिसका उदाहरण दे दें वही समझे आलोचना वही तो उदाहरण भी नहीं दे सकते ऐसे. पर ऐसे ऐसे तपस्या करते हुए देखे हैं तो खुद ईश्वर खुद मना कर रहा है कि भाई हम आपके मैं अंतर्यामी रूप से आपके अंदर बैठा हूँ मुझे इतना कष्ट क्यों दे रहे हो. आपको सब सुख सुविधाएं दे रखी है फिर भी आप तो ये वही ना कि चले ही जोंक जिम बक कर गति जद्यप जलद समान. जोंक की गति पानी भले ही सम हो वो टेढ़ा ही चलता. तो ऐसा संस्कारवश लोग ऐसा करते नहीं तो सरल है. श्रद्धा अपने हृदय से उत्पन्न होती श्रद्धा कृतज्ञता उसको उसमें सहायक. जहाँ सुख मिलेगा कृतज्ञता उसी में आएगी ना. बिना सुख कितने चाहे ईश्वर हो चाहे कोई सुख देने वाला ईश्वर है तो ही कृतज्ञ होगा हृदय नहीं तो कैसे कृतज्ञ. हाँ ओ ये उसका सब साधना पक्ष है कि भाई सुख का वैसे कैसे बने सुख कैसे आए. ईश्वर तो सब रूपों में आपको किस रूप में चाहिए. तो एक एक इंसान है सब सदे कोई एक चीज पकड़ लो कि हमें जो है इस तरह से चाहिए बस उसी में से आ जाएगा. सारे जितने भी चीजें हैं वट एवर हैव बीन टोल्ड दे कैन बी अलाइन टू एनीथिंग व्हाट हैव यू अप्रिशिएटेड कि ये मुझे ये मेरा. तो दैट्स हाउ आई से कि व्हेन वी गो टू अ सत्संग पूरे जीवन में अगर एक सेंटेंस भी हमने पकड़ लिया कोई कि ये है मेरा बस सब उसी में तो वो इट डिपेंड्स सीकर्स ओन हार्ट हमारा हृदय किस तरह का चाहता है. सारे योग तो नहीं ना भक्ति योग है ज्ञान योग है कर्म योग है क्रिया योग है योग सारे हैं. यदि ऐसे एक ही में है सर कोई अलग अलग नहीं. आपकी रुचि व्हाट काइंड ऑफ पर्सन यू आर किस तरह का ऐसे तीन ही पूरे व्हेन यू गो हायर एंड हायर यू कम टू रियलाइज दैट तीन ही तत्व है कुछ उससे अलग इधर ही नहीं. और उसमें देयर विल बी वन प्रोमिनेंट इन एवरीवन तो उसको अस्वीकार नहीं करना चाहिए. वन शुड एक्सेप्ट दैट कि नहीं नहीं हमें ये नहीं चाहिए हमें हम तम वाले हैं पर हमें ये नहीं चाहिए हम रज वाले हैं हमें तो वो सत्य चाहिए. अरे आपकी प्रकृति ही नहीं है वैसी जैसी प्रकृति है वो भी वहीं ले जाएगी कोई वो अलग डेस्टिनेशन में नहीं ले जाने वाला. डेस्टिनेशन तीनों का वही पर बोलते कहते हैं स्वय स्वय कर्मे कर्मणे अभिरता अपने अपने कर्म में जिसका जो कर्म है उसी में लग के संसिद्धि लगते न रहा उनको सिद्धि मिलती है. और वो संसिद्धि कैसे मिलती है वो भी बता देते हैं भाई वो सिद्धि इसलिए मिलती है कि जैसा आपका नेचर है उसी से आपको ईश्वर की सेवा कीजिए उसको अर्पण कर दीजिए जो भी कर रहे तो उससे संसिद्धि मिलेगी उसकी उसमें बढ़ जाएंगे. तो कैसा भी जिसका स्वभाव है उसके अनुकूल उसको चलना चाहिए उसकी श्रद्धा वैसी ही होगी. तो उसका एक वो दिया जाता है अंत में एक कि जिसकी जैसी श्रद्धा है वो मनुष्य वैसा ही है ये इसमें फाइनल. Who has what kind of sadha? That person is that. That only. Vaisa hi nahi. That only. Vahi hai wo. Jiski jaisi sadha hai. So verily it is. Human being. Sadha. Swayam sadha hi. And isme bahut sari cheeze likhi gayi.
Jayashankar Prasad wrote a book, Kamayani poetry, very long in Hindi. And this is what it says. Shraddha is a part, Manu and Shraddha, Satrupa part, that this is how it goes. The same thing what I'm saying, that the person who is what, who is Shraddhai, is that okay? So many ways that the people keep thinking and seeing things. Like somebody tried to say but couldn't say. So I replied. लगता है कि अभी तो सब ठीक चल रहा है, एवरीथिंग इज गोइंग वेल. इसको कुछ नजर ना लग रही, लगे ऐसा ही चलता रहे. इट इज शुड कीप गोइंग लाइक दिस. ऐसा तो होने वाला नहीं. समय तो एवरीथिंग इज चेंजिंग, बट वन कैन प्रिपेयर फॉर वन सेल्फ इन सच ए वे that whatever happens, everything remains for one the same. Yeah. And that is it. Sansar to dekho, young hai to old age aane hai, old age aane hai to jana hai. Bacche hai to zamane hai to. To rok nahi sakte, prakriti ka niyam hai. But har hal mein, in every age, we can make ourselves such that acceptance ये ऐसा ही है, उसको वही है सहज स्मृति. सहजता से अगर वी रिमेम्बर वो भी ले लिया तो समस्या समाप्त हो जाती है. ये प्रॉब्लम तभी आती है जब मूल से हट जाते. इफ दे फॉरगेट दैट दे आर ए सोल, कुछ भी कर लो कुछ नहीं होगा, क्योंकि आपने वैसे ही तो वो कभी नहीं भूलने चाहिए. जब वो भूले तब तुरंत सत्संग में जाके याद कर ले तो ठीक कर देंगे उसको. ऐसा है नक्सल आप आत्मा इतनी वही अश्योरेंस वही क्लैरिटी चाहिए, उसी के ऊपर सब कुछ आध्यात्म. उसका नाम ही चाहिए अध्याय आत्मा इसलिए. जब ना आत्मा ही नहीं है तो ध्यान किसका करेंगे और किसका अध्ययन करेंगे. तो दोनों शब्द उसमें वो हो जाते, अर्थ ही नहीं होता. आत्मा ही नहीं है तो किसका अध्ययन और किसका नहीं, तो किस बात का अध्ययन. तो पहली चीज नहीं भूल जाती, हम वास्तव में एक आत्मा है. ये सारा इसी पे खड़ा है पूरा महल, ये नियम हमारे होने का. और इसमें जब भ्रम पैदा होता है, व्हेनेवर एनी कंफ्यूजन क्रिएटेड इन, तभी शोक मोह संदेह टक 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 1+3 का पैटर्न मिलता है. तो ये नहीं, मार्केट में तो 1+2 और थोड़ा यहाँ पूरा है. भगवान का काम है 1+3 से ऐसे ही अच्छी चीजें मिलती है. अगर ये याद है तो फिर 1+3 होता है, सब कुछ आता है, सुख शांति आनंद ज्ञान प्रेम सब आएगा. ठीक, क्योंकि मूल खुराक जिसकी जो है, अगर आत्मा बलवती बन गई, द सोल इज एम्पावर्ड, और उसकी खुराक तो आपको पता ही है वो प्रेम चाहते हो, कुछ नहीं चाहते उसकी वही खुराक ही वही देती है, वही देती है. कुछ नहीं है, ना कोई भूख ना प्यास, कुछ नहीं. अपहत पाप मां कभी भूख नहीं देती. तो वो है मूल, इसलिए उसका ना मरना है ना जीना है, उसे कुछ नहीं देते हमेशा. बाकी सब उसके उत्तर है, आश्रित है महल पूरा. आपका करेक्टर सेल्फ
आपका मन, आपका शरीर. इसलिए फूड इज गिविंग टू द वन हु इज सस्टेनिंग ऑल, तो वो दूसरे फूड का जुगाड़ कर ही लेंगे कैसे ना कैसे. और सबको अगर शुद्ध भोजन दिया जाए तो इट रिमेन्स द वे इट शुड. और ये याद रहेगा तो भय नहीं रहेगा. वी कैन एक्सेप्ट एवरीथिंग इफ वी नो दैट वी आर एन इमॉर्टल सोल. व्हाट एल्स इज लेफ्ट, ओनली टू एक्सपैंड. अच्छा, इसको कितना एक्सप्लोर कर सकते हैं, हाउ मच वी कैन एक्सपेंशन कितना. So these are the three stages. First is begins with immortality, that soul is immortal. Then infinity, उसका expansion कितना हो सकता है. तो वो कबीर कहते हैं ना कि सतगुरु की महिमा अनथ, अनथ किया उपगार, लोचन अनथ उघाड़िया, अनथ दिखावना आती है. तो इसके कई तरह के महिमा और सतगुरु का बहुत बड़ा उपकार है. मेरे पर क्या किया, अनंत किया होगा, बहुत अनंत उपकार कर दिया, मेरे लोचन अनंत उखा दिया. संस्कृत में उसको कहते हैं ना कि ज्ञान तिमरा, अज्ञान तिमरा अंधस ज्ञानांजन सलाक्या चक्षु नील तमेन तस्मय श्री गुरु. वो संस्कृत में बोल रहे हैं, हिंदी में बोल रहे हैं बात कि जिसने आँख खोल दी, लोचन अनंत उखा दिया, कोई दूसरा ही मित्र खोल दिया. हम तो अभी संसारी देख रहे थे, अनंत दिखावना, और इसके बाद मुझे अनंत दिखाई दिया, तब वो इस तरह का. उनका शुरू होता है वो एक इस तरह का, वो करते हैं कि यही इसी को राम नाम या कुछ भी आप कह लो, जो भी ईश्वर को जिस नाम से आपको बोलना भाता है, आपके हृदय को जिस नाम से बोलना भाता है आपके लिए ईश्वर गई. अपने हृदय को सुनना चाहिए, उसको जो अच्छा लगे वही उसका नाम है. उसके तो सभी नाम है, कोई नाम नहीं. तो कहते हैं राम नाम की पट तरे देवी को कछुना है. कबीर अपने बैठे अकेले ना सोच रहे हैं कि अब क्या किया था. तो कह रहे कि उनको गुरु के पास जाना, तो कह रहे राम नाम के पट तरे देवी को कछुना है. काले गुरु संतोष ये होश रही मन में, कि मैं क्या लेके जाऊं बदले में दे दूं, कि ये अब मुझे थोड़ा सा हौसला, तो मैंने भी कुछ दिया है. तो कह रहे कुछ मिल, इसका मुझे कोई वो नहीं मिला कि जो उन्होंने दिया उसके बदले में मैं कुछ दे सकता हूँ. मुझे भी तो कुछ संतोष चाहिए ना कि मैंने. तो ऐसा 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 हम हो जाते हैं. यही है फिर क्या है, और उसकी आखिरी स्टेज तीसरी इटर्निटी, अनंत के बाद शाश्वत सनातन. ये तीन अवस्थाएं हैं, आत्मा का इमॉर्टल होने से शुरू होना, क्योंकि उसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन है, फिर वो एक्सपेंशन उसका होता है. ऐसे हम क्या करते हैं, हम अपनी आत्मा गुरु को सौंप देते हैं. क्यों है, गुरु मतलब बड़ा, उसमें बहुत आयतन है, वो कितना भी फैले फ्री है, वहाँ एक्सपेंशन होगा. दूसरी जगह उसको सस्टेनेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि दूसरी चीज़ें वस्तुएँ सीमित है. आप किसी को फलाने में फलाने में फलाना हो, खुद ही सीमित हो, कैसे देगा. तो असीमित वस्तु को रखने का स्थान सीमित होना चाहिए, यहाँ कोई कमी नहीं है. ऐसा इसको कई कई तरह से शुरू से समझाया गया, कई उदाहरणों से, जीवन से बात नहीं हुई है ना. शुरू में बहुत कहानी आती है कि जब ये सृष्टि हुई और एक विनाश होना था, तो एक मछली के रूप में बन के ईश्वर प्रकट हुआ राजा के सामने. फिर उन्होंने उसको एक छोटे से उसमें डाला तो और बड़ी हो गई, ऐसी बड़ी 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 हो गई, वो बहुत बड़ी हो गई. बाद में वही मछली उनको लेके गई, इतनी बड़ी हो गई. तो ऐसे ही आत्मा का है, बड़ी अच्छी उपमा उन्होंने दी है कि आत्मा कैसे होती है. तो कहते हैं कि सुखी नींद जहाँ नींद अबाधा, जिन हरि शरण एको बाधा. मछली कहाँ सुखी होगी,
जहाँ पानी खूब जाए उसको डर नहीं लगता कि इतना पानी, और खुशी हो जाती है, अरे बहुत डरना चाहिए ना, बहुत पता नहीं कहाँ कहाँ क्या है, नहीं खुश हो जाती है, अरे इतना बहुत पानी है, बहुत मजे, तो सुखी नहीं जहाँ नहीं लगाना, जहाँ आगाध पानी भरा हुआ वहाँ मछली जी में हरी शरण एक होता है, जैसे भगवान की शरण में जाने पर आत्मा को कोई बाधा नहीं है, जितना फैलाओ पहले ऐसा, तो यही अवस्थाएँ हैं, यही है। इसलिए बाद में सारा कुछ बोलने के बाद ये भी बोल दिया कि सर्वधर्मान प्रत्यक्ष माम एकम शरणम ब्रज, सब जगह से वही बात है कि सब शुद्ध सब शरण कहाँ जाए, कोई होना चाहिए ऐसा, इसलिए ईश्वर के बिना कुछ होता नहीं है। जो बुद्धिवादी तर्कवादी लोग होते हैं कि नहीं जी हमें श्रद्धा तो है, हमें पता तो है भगवान ने कहा, उसको नहीं करते, इसलिए भटक जाते, ईश्वर के अस्तित्व को माने आप किसके कहाँ किसके शरण में जा रहे हैं, वही नहीं आपकी दृष्टि में, ऐसा ईश्वर के सर्वव्यापी माने बगैर आपका कुछ भी ठहरेगा नहीं, कोई भी ज्ञान उसमें नहीं ठहरेगा कुछ, ऐसा जैसे जैसा है वैसा ही देखना पड़ेगा आपको यथार्थ, तभी आपको संतोष भी होगा, तभी आपको लगेगा वैसा, यही बात कहने को बहुत सारा लैब सारा ही है। तो ये सब इस तरह के भय जो कह रहा था, जो प्रश्न आया था कि भय निर्मूल है, ऐसा नहीं है कि परिस्थितियां तो बदलनी है संसार, उनके लिए हम अपने आप को ऐसा बना लें जैसे कि सत्संग में क्या होता है, आदमी बूढ़ा नहीं होता, सत्संग में कभी बुढ़ापा नहीं होता, हमें तो ट्यून होता है, हम और तैयार पकते हैं सत्संग में, जो जितना ज्यादा जितने किया उतना ज्यादा पक जाएगा, तो इसलिए कहते हैं कि सदा भगवान के लिए जब कहा जाता है कि उनकी उम्र क्या कर, हमेशा 16 साल की है, उससे ऊपर जाते हैं यही है ये सब, कि वो सदा उसमें है, कोई ऐसे ही हम हो जाते हैं, पक जाते हैं, बूढ़े नहीं होते, पक जाते हैं, और ज्यादा और क्लियर हो जाते हैं ऐसा, क्योंकि उसकी क्या उम्र है आत्मा, कहाँ उसका बचपन देखेंगे, कहाँ उसके यौवन देखेंगे, कहाँ उसका जरा देखेंगे, जरा मृत्यु से हीन है, तो उसमें सारे क्वालिटी तो एक एक करके बताते जाते हैं कि वो उसमें मृत्यु नहीं है, बुढ़ापा नहीं है, कौन बुढ़ा हो, अभी याद करो हमारा, याद करो बचपन, ऐसे लगता है जैसे एक घंटे पहले था, नहीं लगता है, तो फिर किस पैमाने से, ना उम्र का तो क्या है, शरीर है वो तो आता है, आना है फिर आना है, फिर जाएगा फिर आएगा, ऐसा है। इसलिए यहाँ पे हमें जो करना चाहिए शांति से सुख से यज्ञ दान तप ये हम करेंगे निर्विवाद, निरत रहना चाहिए, कौन बताएगा क्या यज्ञ क्या तप है उसके लिए गुरु है, ये व्यवस्था कौन बताएगा क्या है ये कैसे रिलेटेड सनातन गुरु परंपरा, ये ईश्वर भी करते हैं ये काम तीनों यज्ञ दान तप, वो कहते हैं कि हमें करने की आवश्यकता तो नहीं है, हमें तो सृष्टि में कुछ ऐसा है नहीं कि हमारे करने से कुछ नहीं, पर हम नहीं करते, इनकी कोई था नहीं है कि अब नहीं करना, करते ही रहना, इनका कोटा नहीं पूरा होता कि अब हो गया चलते रहते, इसी से सारी सृष्टि चल रही है, इसी में उत्थान पतन सब कुछ हो रहा है, उसी के हिसाब से दो शब्दों में कहें तो बहुत सरल है कि अपना ईश्वर को याद रखो और अपना काम करो, प्राथमिकता ऐसे जिस क्रम में कहा गया है, पहले काम करो में कहा गया, याद रखो काम पूरा, सारे शास्त्रों का सबका जीवन के लिए जो उपयोग है, खूब पढ़ लो तो भी, और बिल्कुल ना पढ़ो तो भी,
ऐसी ईश्वर की महिमा है। एक किसी ने मुझे बोला था वो पहले भी बोला किशोर अवस्था उस समय किसी ने बोला था अच्छा बिल्कुल बिना पढ़ा लिखा अच्छा नहीं बस क्या क्या है आपका नॉलेज ये जा काम लिए जा ना तो हमने उनको कहा बस थोड़ा सा ऐसा करो बिल्कुल सही आप बोल रहे हैं बस थोड़ा सा एक क्रम घुमाना ऐसे